बटुकी हाय बोलो। बटुकी ये ना रुकता नहीं यार, इसके ना पैर पंजोड़ो। हाय बोलो सबको, हाय बोलो सबको। बटुकी प्लीज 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 एक बार हाय बोल दो प्लीज प्लीज। वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज शिवांगनी चौहान। आई होप कि आप सभी अच्छे और सेफ हो। तो यार जैसे कि मैं गुड़गांव से आ गई थी, मतलब आज मुझे गाजियाबाद में चौथा दिन है, बट पिछले 3 दिन से है ना आई वॉज नॉट कम्प्लीटली वेल, क्योंकि वैक्सीन लगी है ना, तो मतलब जब से मेरे को ऐसे कुछ तो नहीं लगा, बट एक दिन बस हल्का सा फीवर आया था। फिर गुड़गांव में तो मतलब ये था कि बहुत ही ऐसे मिलना एंड हैक्टिक हो गया, तो यहाँ पे आके ना ऐसे बड़ा आलस सा था। तो फिर ऑफिस का काम भी था, तो फिर ना मैंने एक भी दिन ना ब्लॉग नहीं करा, बिकॉज मेरे को ऐसा फ्रेश तो नहीं लगा। तो आज तो लास्ट डे, आज मैं अपने फाइनली होम टाउन जा रही हूँ यहाँ से। तो अर्जुन भी यहाँ पे आने वाला है, बुआ ने हमें इनवाइट किया, और मेरा यहाँ पे कुछ सामान भी रखा था ना, तो वो भी लेना है। तो क्या बोलते हैं, वो ड्राइव करके आए हैं, तो मतलब ले सामान ये पहुँच भी जाएगा गुरदासपुर ना। तो अभी अर्जुन को आने में टाइम है। बट बहुत क्यूट है, आपने देखा ना। पता है क्या हुआ है ना, पहले जब मैं थी ना मार्च में तो रुक जाता था, वो बड़ा हो गया है, मतलब 1 साल का होने वाला है, 1 साल का हो गया शायद। तो वो ना उसके नाखून बड़े हो गए, एक्टिव हो गए, और वो रुकता नहीं हो, बहुत शैतान हो गया, हर चीज़ को काटता, हर चीज़ को। और गाइस आप देख सकते हो बटुक का रेस्ट टाइम चल रहा है, तो वो यहाँ डाइनिंग टेबल के नीचे आता है और यहाँ पे आके फैल जाता है, और ऐसे लेटता है, ऐसे शेर नहीं लेटते ऐसे। बटुक क्या है, तुम क्यों नहीं रुकते? हाँ, प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम क्या है बटुक? मैं बात कर रही हूँ ना। और वो आपके मेरे ब्लॉग में ना वापसी बहुत दिनों बाद हो रही है, शादी के बाद। कैसे हो आप? बहुत बढ़िया। व्यूअर्स आपके डांस को मिस करते हैं। अच्छा, थैंक यू सबके लिए, बहुत बहुत धन्यवाद और बेस्ट विशेस। या और हनी का यहाँ गेम चल रहा है गाइस, और हनी यहाँ बहुत कर रही डाइटिंग में, कुछ खा पी रहा है, कुछ ब्रेकफास्ट तो कर ले, कुछ भी नहीं खाएगा। और ये मेरा और बुआ का नाश्ता रखा है, साथ में ढोकला। और मैंने इसको इस साइड डिस्टर्ब कर दिया था ना, तो इसको यही है डिस्टर्ब कर दिया था, तो देखो उधर मुँह करके लेट गया। और गए थे अभी क्यों? हेलो, आप ही बस। और आप बताओ कैसे हो? आपके बच्चे देखेंगे ना ब्लॉग। हाँ और क्या। और ये गाजियाबाद में अच्छा मौसम हो रहा है, काफ़ी बारिश स्टार्ट हो चुकी है, और काफ़ी तेज़ है बारिश ना, काफ़ी तेज़ पड़ रही है। और ये देखो हनी को अपने बेटे के साथ लेटा हुआ है। बट सोने देना उसको हनी। और गाइस अर्जुन आ चुका है, लेकिन बहुत तेज़ बारिश हो रही है, तो मैं बस छाता देखने लगी हूँ, फिर छाता लेके देने जाऊँगी। जल्दी बाहर आओ, मैं छाता लेकर आई हूँ तुम्हारे लिए। क्या करा रही है? मैं थोड़ी करा रही हूँ, पहली बार आए हो गाजियाबाद? वेलकम टू गाजियाबाद। आराम से कंफर्टेबल होके बैठ जाओ बैठने। और अभी तुम्हारे लिए चाय बन रही है, बुआ चाय बना रही है। सुनो अर्जुन, मैं ना वीडियो एडिट कर रही थी अपनी, तो ये नाश्ता लग गया है अर्जुन के लिए इतना सारा, सबके लिए। क्या बोला? पहले सुनो ढोकला, पहले ढोकला फिर चाय इसके साथ, और फिर उसके बाद फिर हम लोग बाकी चीज़ों पे प्रोसीड करेंगे, ठीक है? और ये अब हमारी चाय आ चुकी है। नहीं, मैं आ रही हूँ उधर ही। मेरा सामान रखा हुआ था ना नीचे, जैसे क्या गिरा, कोई नहीं, तो मैं अपना सामान रख रही हूँ वापस, जो मेरा वूलन बैग है। तो अभी अर्जुन आया है, तो साथ में तो अभी चला जाएगा सामान। और हाँ, ये रह के, और बस ये 3 सामान। ये टाइगर है, और ये हनी का वालतू। यार कितनी उसकी हाइट, पर्सनैलिटी कितनी अच्छी है वो। और ये मेरा इतना सारा सामान है, अभी भी रह गया था, मतलब इतना जाने के बाद भी हुआ है ना, अब फाइनली जाएगा। ये पीले वाला हो गया, ये वाले हो गए। ये तो बहुत हल्का है। हाँ, ये इसमें कंबल है। तो फाइनली मेरा सारा सामान पैक हो गया, अब जा रहा है बुआ के यहाँ से मेरा सामान सारा। बस इसको ये कोई पैम्पर करता है, और बस चाट रहेगा। हाँ, तुमने हाथ फेरना बंद कर दिया ना। और ये बुआ ने टाइगर का लंच बनाया है, रोटी और इसमें दूध पड़ेगा। और टाइगर अभी यहाँ बैठा हुआ है। टाइगर, योर फूड इज कमिंग, जस्ट वेट अ मोमेंट बेटा।
सो अभी लंच का टाइम हो गया है और लंच में है मटर पनीर, छोले, राइस, ये है मीठा रायता और ये है सैलेड और अभी खाना बन रहा है तो वो आएगा। आ जाओ, खाना रेडी है। हनी आ जाओ। और क्या बढ़िया सब बढ़िया। कैसा है खाना? ढाबे जैसा? ढाबे जैसा लग रहा है? वो ग्रेट सक्सेस, ढाबे जैसा लग रहा है खाना, अच्छा है। बाय बटुक, चलो जाओ जाओ, इधर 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 बटुक इधर, फिर से सो जाएगा। सो फाइनली हम लोग गाजियाबाद से जा रहे हैं लंच वगैरह करने के बाद। बैठे। कौन सा वाला ये घर जाएगा कहाँ जाएगा? ये हाँ सिकंदर हो, ये तो निकलेगा ये। ओके ठीक है बाय। ठीक है आंटी नमस्ते, अपना अपना ध्यान रखना। बुआ नमस्ते, अपना ध्यान रखना। ठीक है ठीक है आंटी नमस्ते। राधा श्वेता को बाय बोलना मेरा। ठीक है बुआ बाय। चलो और गए रास्ते में बहुत तेज बारिश स्टार्ट हो गई है, मतलब इस टाइम बहुत तेज बारिश हो रही है, कुछ भी नहीं दिख रहा है ऐसे। गाड़ी भी बहुत धीरे धीरे चल रही है। गाइस तो बारिश बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही है। अभी शायद अलीगढ़ आने वाला है, बंद नहीं है। सो दिस वाज ऑल अबाउट दिस वीडियो। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। अगर पसंद आए वीडियो को तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। तब तक के लिए टाटा, टेक केयर, बाय बाय, नमस्कार।